हेलो सर, हमें फिर से कब्ज हो गई है। अरे टाइगर श्रॉफ तुम हो, तुम्हें फिर से कब्ज हो गई? अच्छा ठीक है, तो बताओ। अरे क्या बोले डॉक्टर, जिस डॉक्टर को पहले दिखाया था उसने दवाई दी, ठीक ठाक काम किया, लेकिन फिर से मुझे कब्ज हो गई। बताइए अब मैं क्या करूं। आती है तुम्हें प्रेशर? सबको आती नहीं। ये तो दिक्कत वाली बात है बेटवा, जाती ही नहीं तुम्हारी, ऐसे कैसे चलेगा? तो एक काम करो, तुम चिल्लाया करो, अपने आप जाने लगोगे। सर मैं चिल्लाऊं? चिल्लाने के ही तो पैसे मिलते हैं बॉलीवुड से मुझे। मैं इतना चिल्लाता हूं कि बाप ने मुझे जंगली जानवर समझ के टाइगर नाम रख लिया। इतना अच्छा खासा नाम को टाइगर रख दिया है। और आप बोलते चिल्लाओ। ये सीन देख लो, फिर सोचना कि चिल्लाओ कि ना चिल्लाऊं। अबे कितना जोर चिल्लाता है बे, कान फाड़ दिया मेरे। एक काम कर, तू उछला कूदा कर, तेरे प्रेशर खुद ब खुद बन जाएंगे, समझा? समझ रहा है ना? उछलू कूदू? हर एक्शन सीन के नाम पे तो मैं उछलते कूदता रहता हूँ। कुछ दिन में तो मुझे लगता है मुझे बॉलीवुड की तरफ से बंदर होने का अवार्ड मिल जाएगा, समझ लो। देखो यार, अब मैं कुछ नहीं कर सकता। तुम जाके इनसे मिलो तो तुम्हें कुछ उपाय मिले। तुम्हें कब से क्या? हाँ हमें कब्ज, कुछ उपाय बताओ भाई। लोग ऐसी गंभीर समस्या को हंसी मजाक में उड़ाते हैं। कब्ज कहने के लिए तो एक समस्या है, पर हजार बीमारियों की जड़ है। इसे इग्नोर न करें। 15 खास जड़ी बूटियों से बना पेट सफा आयुर्वेदिक जूस आज ही ले आएं। पेट सफा पहली रात से ही असर दिखाता है और इसकी आदत भी नहीं पड़ती। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच। आपने मेरी बहुत मदद की। कब्ज मेरी अब हट चुकी है। थैंक यू।